बुरा भला देख रहे सभी साथियों को मेरा नमस्कार। मेरा नाम है निखिल आनंदगिरी। आज एक खास कवित्री की कविताओं का पाठ करने के लिए प्रस्तुत हुआ हूँ। इनका नाम है संध्या नवोदिता और इस संग्रह का नाम है सुनो जोगी और अन्य कविताएं। आज संध्या का जन्मदिन है तो हमारी तरफ से बुरा भला टीम की तरफ से संध्या जी को जन्मदिन की बहुत बहुत मुबारकबाद। उन्होंने एक लाइटर नोट में रिक्वेस्ट किया था कि मैं उनकी कविताओं के संग्रह से कुछ कविताएं पढ़ूं, तो मैंने सोचा कि जन्मदिन से बेहतर क्या दिन होगा उन्हें यह तोहफा देने का। तो संध्या जी, उम्मीद है कि आपको ये कविताएं पसंद आएंगी और हमारे पाठकों को भी। सुनो जोगी और अन्य कविताएं में दो भाग हैं। अन्य कविताएं पहले हैं और सुनो जोगी सीरीज बाद में शुरू होती है पेज नंबर 93 से। एक बार जब ये सीरीज शुरू होती है तो आप एक लंबी सांस में सारी कविताएं पढ़ जाना चाहेंगे। वो इतनी सुंदर और इतने करीने से एक के बाद एक गुथी हुई कविताएं नज़र आती हैं आपको, प्रेम के रस में डूबी हुई और वो दर्शन तक ले जाती हुई। तो मैं कोशिश करता हूं उनमें से कुछ चुनिंदा कविताओं का पाठ आप सबके लिए करने की कोशिश करता हूं। उम्मीद है कि आपको पसंद आएंगी। इस सीरीज की शुरुआत में संध्या लिखती हैं, जोगी तुम मुस्कुराते हो और ठंडे शीत में भी वसंत उतर आता है। तुम पुकारते हो आधी रात और सोहनी उफनते अंधेरे दरिया में पांव बढ़ा देती है। कच्चे घड़े की पक्की उम्मीद के सहारे तुम्हारी लय अनूठी है। पहली कविता है जोगी तुमको खोज रही हूं। जोगी तुमको खोज रही हूं सर्द सुबह में, नम आंखों में उगते सूरज चांद रात में, सप्तपर्ण की खोई गंध में, सांस बंध में, बेचैनी में, आवाजों में, वीराने में, सबसे सुंदर अफसाने में, सड़क गली में, रात घनी में, चौराहे पर हर आहट में, नीलकंठ के नीलेपन में, तेज कदम में, धीमेपन में, उल्टे चलते सीधे बढ़ते, राग में, सुर में, गीत के धुन में, दिन के पहर में, सांझ नगर में, याद की हर एक तेज लहर में, जोगी यह मन भूत बसेरा, अंध गली में चक्कर काटे, बार बार बस उसे पुकारे, जिसने मन को छील दिया है, खुशी का जुगनू विदा हुआ है, छोड़ के काला घना अंधेरा, जोगी रात नहीं बीतेगी, उजला सूरज चला गया है, नींद का पंछी दर्द के घर में तड़प रहा है। एक और कविता पढ़ता हूं, इसका शीर्षक है मैं उल्टा चल रही हूं। सब में जोगी संबोधन है, सुनो जोगी मैं उल्टा चल रही हूं। जहां पर तुम मिले थे आखिरी दम, वहां पर मैं रही ठहरी कई युग, कई सदियां लगी यह सोचने में, जानने में और समझने में कि तुम अब हो नहीं। बेशक वही है दृश्य, हरियाली वही है, चांद सूरज भी वही हैं, जो तुमने जिंदगी बख्शी इन्हें वो भी बहुत शीरी, ये सब हैं साथ, तुम भी हो घुले इनमें, मिले इनमें कि जाते ही नहीं हो। तुम्हारे रंग कितने हैं, हरा हल्का हरा, गाढ़ा हरा, कुछ काही ऐसा, कभी मध्यम कभी चढ़ता हुआ रंग, ये सभी तो तुम्हारे हैं। मैं उल्टा चल रही हूँ, चांद राहें छोड़ सूरज की दिशा में, मैं ऐसे सोचती हूँ कि उल्टा चलते चलते एक दिन तुम मिल ही जाओगे, जहाँ हम सबसे पहले मिल गए यूं ही अचानक, उसी छतरी के नीचे बैठे सीढ़ियों पर, मुस्कुराते गुनगुनाते तुम, गगन ओढ़े धरा पहने मिट्टी से सुहाने तुम, हवा की तरह जब मुझसे मिलोगे उसी पल रोशनी भर जाएगी सारे सितारों में, उसी पल जिंदगी हंसने लगेगी, मैं उल्टा चल रही हूँ। एक छोटी कविता है तुम्हारे स्पर्श में मुक्ति है जोगी। सुनो जोगी तुम्हारा होना पूरब का होना है, तुम्हारा होना धरती की नीली पनीली आंखों पर उगते सूर्य का चुंबन है, तुम्हारा होना दृष्टि का होना है, जोगी तुम देखते हो और समंदर सोना हो जाता है, तुम चलते हो और सुनी सड़कें चांदी से भर जाती हैं, तुम बोलते हो तो गूंजती है सृष्टि, तुम्हारी हंसी से खिलते हैं इंद्रधनुष, चांद पेड़ों पर टंगा करता है तुम्हारा इंतजार, तुम गाते हो और दुख बहने लगते हैं, दर्द तिरोहित होते हैं तुम्हारी उंगलियों के पोरों में, तुम्हारे स्पर्श में मुक्ति है जोगी, तुम्हारे स्पर्श में मुक्ति है जोगी। एक कविता है जोगी मैं तुम हूं। सुनो जोगी मैं तुम्हारा ही एक नाम हूं, तुम्हारा ही अगणित विस्तार, तुम्हारी नजर, तुम्हारी रोशनी, तुम्हारी गंध, तुम्हारे स्वर की अथाह हूं, स्मृति हूं, विस्मृति भी, सूर्य से पहले का आकाश हूं और इसकी परावर्तित धरती भी,
ऋचा हूँ, मंत्र हूँ, गीत हूँ, तुम्हारा ताप हूँ, दृश्य हूँ और दृष्टि भी, तुम्हारी हंसी भी हूँ और आंसू भी, बंधन हूँ और निर्बाध भी, तुम्हारी व्यस्तता और खालीपन भी, मैं तुम्हारी हरितिमा, तुम्हारी सघनता विरलता भी, रंग हूँ तुम्हारा गति और ठहराव भी, मैं तुम्हारा उछाह और अवसाद भी, जोगी मैं तुम्हारे इंद्रधनुष का वितान हूँ, तुम्हारी ज्योति का मध्य हूँ, अंत हूँ, प्रारंभ हूँ, मैं हूँ तुम्हारा विश्वास और अविश्वास भी, समग्र हूँ, सर्वथा हूँ, मैं तुम्हारा भीतर हूँ, बाह्य हूँ, सांसों का प्रवाह हूँ, तुम्हारा राग हूँ, नेह हूँ, अनुराग हूँ, जोगी मैं तुम्हारा चित्र हूँ, तुम्हारी वेदना और राहत भी, चेतन और अवचेतन तुम्हारा, तुम्हारा आभार और मुक्ति हूँ मैं, जोगी मैं तुम हूँ और तुम मैं हूँ, और ये कोई व्याकरण की गलती नहीं। बहुत सुंदर कविताएं हैं और मैं आपसे ज़रूर गुजारिश करूँगा कि आप ये कविताएं पढ़िए। एक दो कविताएं और सुनाता हूँ। एक कविता है, एक दिन अलग होंगे हम। सुनो जोगी, एक दिन अलग होंगे हम, जैसे छाल अलग होती है वृक्ष से, वृक्ष अलग होता है धरती से, धरती विलगती है अपनी गति से, हम अलग होंगे जैसे चेतना अलग होती है मस्तिष्क से, नरम दूब अलग होती है मिट्टी से, जैसे फूल अलग होते हैं डाल से, झील अलग होती है पानी से, समंदर अलग होता है लहरों से, आंखें अलग होती हैं प्रिय से, चमक अलग होती है तारों से, सूर्य अलग होता है ताप से, खुशी अलग होती है उत्सव से, जैसे पानी अलग होता है अपने मीठेपन से, जैसे आस अलग होती है हृदय से, हृदय अलग होता है संवेदना से, उसी तरह जोगी हम होंगे अलग, जैसे जुबान रह जाए और बोल चले जाएं, उंगलियां रहें और तुम्हारा हाथ न थाम पाएं, नजरें उठें और तुम्हें कहीं देख न पाएं, अब यह पीड़ा की नदी है जोगी, जिसे कभी किसी समंदर में नहीं मिलना। एक आखिरी कविता पढ़ता हूं, इसका शीर्षक है, मैं तुम्हें माँ की तरह याद करती हूँ। सुनो जोगी, मैं तुम्हें माँ की तरह याद करती हूँ, माँ जो गई सितारों में और तुम हुए जैसे धरती का सितारा, क्या कहूँ कि कैसी तुम्हारी बस्ती है इस जमीन की, जहाँ कोई घोड़ा तांगा जहाज नहीं जाता, कोई रेल नहीं जाती तुम तक, न कोई पगडंडी न शाहराह, सिर्फ एक विराट व्याकुलता है जो सीधे तुम्हारे नगर को जाती है, तुम्हारा घर निगाहों की जद में नहीं, पर मेरा हृदय वहीं छूट गया है, खुशियों का शहर एक स्वप्न हुआ और तुम हुए स्वप्न के सारथी, जाने कहाँ गुम हुए कि मेरा शानदार जीवन रथ ठहर गया, सुनो जोगी वो सात समुद्र तट मिलकर पुकारते हैं ऊंचे स्वर में तुम्हारा नाम, सुवर्ण रेखा के मैंग्रोवों में तुम्हारी छाया आज भी दिखती है, तुम अब भी तैर रहे हो उड़ीसा के बैकवाटर में, धरती की वो अंतिम सात पनीली दीवारें, रेत पर उगते गायब होते सुर्ख फूल, तुम्हारे हाथों से बिखरी जिंदा सीपियां, तुम्हारी खुशी का उन्मत्त जवाब देते ज्वार, मेरा आसमान तुम्हारी लाखों चहलकदमियों का गवाह है, सुनो जोगी माना कि अंतिम यात्रा पूर्ण हुई, पर ऐसे कोई किसी को नहीं भूलता, हम तो मृतकों तक को हर बरसी पर धरती पे ले आते हैं जिमाने, सुनो जोगी याद एक जिंदा शगल है और मैं तुम्हें माँ की तरह अथाह बेचैनी से सुमिरती हूँ। तो ये संग्रह है सुनो जोगी और अन्य कविताएं, और ये प्रकाशन है लोक भारती पेपरबैक्स। आप इस किताब को ज़रूर, मैं रिकमेंड करता हूँ कि आप ज़रूर खरीदिए और पढ़िए। एक बार फिर से संध्या जी को जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं। बुरा भला चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। शुक्रिया।